Hello everyone, welcome back to my channel. Today our topic is meaning and nature of philosophy. Now first of all, what is the meaning of philosophy? Philosophy क्या है? It is a way of thinking. जो हम सोचते हैं, हमारा जो ideas हैं, beliefs हैं, curiosity to know something, to inquiry something, to questioning about the meaning of life, उसे हम philosophy कहते हैं. सो फिलॉसफी क्या है? फिलॉसफी इज द स्टडी ऑफ आइडियाज़ एंड बिलीव्स अबाउट द मीनिंग ऑफ लाइफ. जो भी हमारे आइडियाज़ होते हैं, बिलीव्स हैं, जो हम क्वेश्चनिंग करते हैं, क्यूरियोसिटी है हमारी जानने की अबाउट द ट्रूथ, रियलिटी एंड वैल्यू, उसे हम फिलॉसफी कहते हैं. सो लाइफ का अर्थ समझना, जीवन का अर्थ समझना, उसे हम फिलॉसफी कहते हैं. So the origin of the term philosophy is from two Greek words, philos and sophia. Philos means love and sophia means wisdom or knowledge. Thus, literal meaning of philosophy is the love of wisdom. सो फिलॉसफी का क्या मतलब है? फिलॉसफी होता है लव ऑफ विजडम और नॉलेज. जैसे क्यूरियोसिटी होती है दैट लीड्स टू सीक और न्यू इंफॉर्मेशन. ठीक है, कोई पर्सन है, उसको ही लव्स लर्निंग, ही लव्स नॉलेज, सो वो सर्च करता है विजडम को. सो फिलॉसफी इज अ सब्जेक्ट दैट चेज दिस विजडम बाय ट्राइंग टू आंसर द क्वेश्चन. क्वेश्चनिंग के आंसर्स फाइंड आउट, उसको क्यूरियोसिटी है, क्वेश्चनिंग करता है, इंक्वायरी करता है रिगार्डिंग अवर लाइफ and what we know and what are choose to do. So philosophy exactly क्या है? It is the love of wisdom or knowledge. Wisdom क्या है? Wisdom is all about knowing when and how to use knowledge. ठीक है, हम नॉलेज को कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं अपने रियल लाइफ सिचुएशन में, कब और कहाँ यूज़ करना है. तो ये फिलॉसफी क्या है? इट इज़ द लव ऑफ विजडम और नॉलेज. So philosophy is the investigation of questions about existence and knowledge. Reality, truth, value, existence, life के बारे में investigation करना, उसको जानना, उसे हम philosophy कहते हैं. Now the nature of philosophy. Philosophy is the systematic study of general and fundamental questions such as about existence, reason, knowledge, values, mind and language. So philosophy क्या है? हम study कर रहे हैं fundamental general questions कि क्या existence है, life existence के बारे में, knowledge, values, truth के बारे में जानना, उसे हम philosophy कहते हैं. So nature of philosophy about the meaning and understanding of all the things around us. जो भी हमारे आगे पीछे हमारे चीज़ें हैं लाइफ में, ह्यूमन लाइफ में, वर्ल्ड में जो एग्जिस्ट कर रही हैं, यूनिवर्स में, सो उसको स्टडी करना. फिलॉसफी इज़ द स्टडी ऑफ नेचर एंड मीनिंग ऑफ द यूनिवर्स एंड ऑफ द ह्यूमन लाइफ. ह्यूमन लाइफ यूनिवर्स में जो भी चीज़ें हैं, जो भी थिंग्स हैं हमारे अराउंड, उसको स्टडी करना. नेक्स्ट इज फिलॉसफी एज अ गाइड टू अ वे ऑफ लाइफ. फिलॉसफी क्या है? इट इज़ अ वे ऑफ लाइफ, डायरेक्शन प्रोवाइड करता है हमारी लाइफ को. इट ऑफर्स अ डिज़ाइन फॉर लिविंग. फॉर एग्जाम्पल जैसे हम रहते हैं, एवरी वन इन हिज लाइफ थिंक अबाउट द एग्जिस्टेंस. हर इंसान अपने सोचता है कि क्या है नेचर ऑफ द वर्ल्ड, गॉड, और क्या रिलेशन है एंड टू हिज एनवायरमेंट ऑफ थिंग्स एंड पीपल. सो ड्यूरिंग दिस कोर्स ही डेवलप दी जेन्युइन उसकी जो फिलॉसफी है एग्जिस्टेंस के बारे में, गॉड के साथ उसका क्या रिलेशन है. सो वो ही ट्राइज टू लिव इन अकॉर्डिंग विद इट, उसके अकॉर्डिंग वो रहता है. एंड दस फिलॉसफी बिकेम अ वे एंड गाइड ऑफ लाइफ. सो इस तरह से जो उसकी फिलॉसफी है एग्जिस्टेंस के बारे में, वो उसी के अकॉर्डिंग जो है वो रहता है, और वो उसका वे एंड गाइड ऑफ लाइफ बन जाता है, गाइड करता है लाइफ को और प्रोवाइड करता है उसको डायरेक्शन लाइफ में. दैट इज़ वाई अ ग्रेट फिलोसोफर हैज़ सेड एवरी मैन हैज़ हिज ऑन फिलोसफी. सो हर एक पर्सन की एक अपनी फिलोसफी है, उसका एक एग्जिस्टेंस के बारे में उसकी एक थिंकिंग है उसकी, जो वो सोचता है. सो एवरी मैन हैज़ हिज ऑन फिलोसफी. नेक्स्ट है फिलॉसफी एज एन एक्टिविटी. इट इज़ इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी. फिलॉसफी क्या है? इट इज़ एन इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी जिसमें हम थिंक करते हैं अबाउट द प्रॉब्लम्स ऑफ मैनकाइंड. दिस एक्टिविटी मस्ट नॉट बी रिस्ट्रिक्टेड टू अ स्टडी एंड डिस्कशन among a few person but be able to stimulate the interest of humanity at large. So philosophy क्या है? It is a rigorous discipline guided analysis of some of the most difficult questions which man have ever faced.
So philosophy is a love of wisdom or knowledge. So person become wise by knowledge or understanding. उससे वो wise बनता है knowledge और understanding से. So according to Plato, he who has a taste for every sort of knowledge, person जिसको curiosity है to learn something and is never satisfied, जो satisfy नहीं करता उसको questioning करना है, investigation करना है, he try to find out the answer of the question about the existence of life, so उसे हम philosopher कहते हैं. And philosopher is interested in all type of knowledge. Briefly speaking, philosophy revolves around knowledge, as knowledge is a power and backbone for the development of any nation or society. So this is all about the meaning and nature of philosophy. I hope you like this video. Please do like, subscribe my channel for more videos. Thank you.